ये देसी चिकन का रेसिपी है। मस्टर्ड ऑयल, ऑनियन, इसको अच्छे से भूनना है। आप इसमें होम पेस्ट बनाया गया जिंजर गार्लिक, धनिया मिर्ची, खड़ा मसाला है इसमें पीस के इसमें डालना है, अच्छे से भूनना है। फिर मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर डाल के इसको अच्छे से भूनना है। फिर चिकन डाल के इसको कसना है, अच्छे से इसको भूनते रहना है ताकि पूरा अच्छा से मतलब 10 मिनट तक इसको अच्छे से भूनेंगे। भूनने के बाद इसमें ढक्कन ढक देते हैं, ढक्कन ढक देंगे 10-15 मिनट के लिए। फिर इसमें गर्म पानी डाल देंगे, पानी डाल इसको अच्छा चलाना है। इसको चला के धनिया डाल दिए कटा हुआ बारीक, उसके बाद हो गया ये कंप्लीट। ये हमारा देसी चिकन और फुल्का के साथ आप देखिए।